अस्सलाम वीवर्स, वेलकम आपका शेफ ज़ीरा किचन में। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ आलू का पुलाव। चावल मैंने लिए हैं 1.5 गिलास, ये तकरीबन होंगे आधा किलो। चावलों को मैंने तकरीबन आधा घंटा पहले धोकर अच्छे से भिगो लिया है। चलें बनाना शुरू करते हैं। एक मैंने बर्तन ले लिया है, उसमें मैंने हाफ कप ऑयल डाल लिया है। इसमें मैं एक दरमियानी साइज़ की प्याज डाल रही हूँ। इसे मैंने गोल्डन ब्राउन करना है। प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी ताकि अच्छा सा कलर आए। अब मैं इसमें डालूंगी आलू। इस तरह मैंने बारीक आलू काटे हैं। कितने मोटे आपने रखने हैं आलू? 1 पाव मैंने आलू लिए हैं। हल्का सा इन्हें मैं रोस्ट करूँगी, उसके बाद मैं इसमें बाकी के मसाले डालूँगी। आलू हमारे हल्के से रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसमें साबुत गरम मसाले डालूँगी। तेज़पात के पत्ते मैंने लिए 2, बादियान के फूल 2, दालचीनी के 2 टुकड़े, 4 से 5 मैंने लौंग, 1 बड़ी इलायची, हाफ टी स्पून मैंने लिए है साबुत काली मिर्च और हाफ टी स्पून ही जीरा। इसे शामिल कर देंगे। अब मैं इसमें डालूँगी कुछ मसालों में मैंने डाली है हाफ दरा मिर्च, हाफ टेबल स्पून, और हाफ टेबल स्पून मैंने डाला है नमक। नमक कम लगेगा तो मैं इसमें और शामिल करूँगी और आपको दिखा दूँगी। अभी मैंने इतना ही डाला क्योंकि मैंने चावल कम पका रही हूँ। आधा किलो चावल हैं तो इस अंदाजे से जो है नमक है वो पूरा है। हल्दी मैंने हाफ टी स्पून डाली है और सुरख मिर्च भी मैंने हाफ टी स्पून डाली है इसमें। दो दरमियानी साइज़ के मैंने टमाटर फाइन चॉप किए हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक का मैंने बारीक काट लिया है। आप चाहें तो कूट कर भी डाल सकते हैं। 7-8 मैंने सब्ज़ मिर्च लिए हैं, ये मैं साबुत डाल लूँगी। इन्हें डालकर अच्छे से भूनूँगी। तकरीबन 6 से 7 मिनट के लिए मैं अच्छे से भूनूँगी ताकि जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाए। टमाटर जो है वो अच्छे से गल चुके हैं। अब मैं इसमें शामिल करूँगी पानी। मैंने 1.5 गिलास चावल लिए हैं, 3 गिलास शामिल करूँगी मैं पानी। जैसे पानी को उबाल आता है इसमें मैं फिर चावल शामिल करूँगी। अभी मैं ज़रा इसका नमक चेक कर लूँ। नमक कम है, मैं इसमें हाफ टी स्पून नमक और शामिल कर रही हूँ। इसे मिक्स करूँगी और इसको एक उबाल आने देंगे। पानी को ढक्कन देकर उसके बाद चावल शामिल करते हैं। नमक मैंने तकरीबन 1 टेबल स्पून से थोड़ा सा कम डाला है। चलिए, पानी में उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें चावल शामिल करूँगी। चावल मैंने शामिल कर दिए हैं। अब 1 से 2 दफ़ा मैं इसमें चम्मच लगाऊंगी और फिर आपको डिश आउट करके दिखाऊंगी। ये मैंने इमली भी भिगो के रखी थी। 1 टेबल स्पून मैं इसमें इमली भी शामिल करूँगी। अब इसे ढककर पकने दूँगी। चावल हमारे 80% तक गल चुके हैं।
अब मैं इसे दम लगा दूंगी। आंच को मैं कर दूंगी बिल्कुल स्लो, बिल्कुल धीमी आंच पर मैं दम लगा दूंगी तकरीबन 15 मिनट का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह देखें कितने प्यारे खिले खिले चावल रेडी हो गए हैं हमारे। बहुत मज़े का इस तरह ना आलू का पुलाव बनता है, बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। मैं आपको डिश करके बताती हूँ। माशाल्लाह देखें एक एक दाना चावल कैसे खिला खिला है, वो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। देखें माशाल्लाह बहुत ही मज़े के टेस्टी बने हैं। रायता और सलाद के साथ इंजॉय करें, खाएं और अफ्तारी का मज़ा लें। अफ्तारी में बनाएं, सहरी में खाएं, बहुत ही मज़े के लगते हैं। इसी तरह ही आलू का पुलाव बनाएं और सबका दिल जीतें। मुझे लाइक और कमेंट करना मत भूला करें। मेरी रेसिपी आप देखते हैं, लाइक भी कर दिया करें, मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है प्लीज़। चलिए ठीक है, इसी तरह बनाएं और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।